हमारे रोज मिसाल सब लोग कैसे हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। बहन आज हम बाहर आए हुए हैं तो थोड़ा, तो मैंने सोचा व्लॉग बना लेते हैं। तो बहन ये हमने कहीं जाना था इसलिए वीडियो बना रहे हैं हम लोग। और ये देख सकते हैं कितने अच्छे अच्छे पौधे हैं।
पौधे हैं। और वैसे मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल लाइकन दबाएं। अपने प्यारों का ख्याल रखें, दुआ में मुझे और मेरे माँ बाप का याद रखें। तो क्या अल्लाह हाफिज़।